क्या आपने कभी सोचा है कि साधारण दिखने वाला अमरूद असल में सेहत का पावर हाउस है? अमरूद में होता है भरपूर विटामिन सी जो इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है और सर्दी खांसी से बचाव करता है। इसमें पाए जाते हैं फाइबर जो पाचन को सुधारते हैं और कब्ज जैसी समस्याओं से राहत दिलाते हैं। अमरूद ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रित करने में मदद करता है, जिससे ये डायबिटीज मरीजों के लिए भी फायदेमंद होता है। इसका नियमित सेवन दिल को सेहतमंद, त्वचा को चमकदार और बालों को मजबूत बनाता है। और हाँ, ये वजन घटाने में भी कारगर है क्योंकि इसमें कैलोरी कम और पोषण ज्यादा होता है। तो अगली बार जब फल लेने जाएं, अमरूद को अपनी थाली में जरूर शामिल करें।